हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त गोविंद शर्मा और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल जीएस ज्ञान ट्रिक में। तो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं कि हम अपने लैपटॉप के या फिर पीसी के, जो पीसी में नहीं, खैर लैपटॉप में ही, जो हमारे स्पीकर्स होते हैं, जो साइड में स्पीकर होते हैं, उनमें से जो हमारे भरभराने की आवाज़ आती है, जैसे कि जो आवाज़ भरभराती सी है, तो ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि आपका एक ही स्पीकर ख़राब होता है। ठीक है, एक ही स्पीकर ख़राब होता है, तो उसको आपको सिंपल क्या करना है, सबसे पहले आपको चेक कर लेना है कोई भी सॉन्ग बजा के कि आपका जो है वो कौन सा स्पीकर मतलब जो है वो नहीं चल रहा है, यानी कि मतलब काम नहीं कर रहा है, कौन सा स्पीकर काम नहीं कर रहा है। आपको कोई भी वो बजा के देख लेनी है आवाज़। ठीक है, उसके बाद सिंपल आपको क्या करना है, उसका सिंपल आपको जाना है स्पीकर में। ठीक है, स्पीकर में जाने के बाद आपको यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको मोर वॉल्यूम सेटिंग्स पर क्लिक करना है। ठीक है, आपको ध्यान से देख लेना है कि आपका कौन सा स्पीकर भरभरा रहा है, या फिर आपका लेफ्ट साइड वाला होगा या फिर आपका राइट साइड वाला स्पीकर होगा जो कि भरभरा रहा होगा। ठीक है, तो उसके बाद हमको क्या करना है, हमको सिंपल जाना है यहाँ स्पीकर्स के ऑप्शन पे, ये दिख रहा है आपको स्पीकर्स के ऑप्शन, ये यहाँ क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये वॉल्यूम दिखा रहा है कि हमारी वॉल्यूम टोटल कितनी है। ठीक है, और लेफ्ट चैनल दिखा रहा है कि लेफ्ट स्पीकर है और ये राइट स्पीकर है। तो मेरा जो है जो राइट वाला स्पीकर है वो थोड़ा सा दिक्कत कर रहा है, थोड़ा भरभरा रहा है। तो मुझे क्या करना है, मैं चाहूँ तो इसे पूरा बंद कर सकता हूँ दोस्तों, मैं चाहूँ तो इसे पूरा बंद कर सकता हूँ, यानी कि खाली लेफ्ट वाला चलेगा, तब भी मेरी बिल्कुल क्लियर आवाज़ आएगी, लेकिन आवाज़ थोड़ी धीमी हो जाती है और हम लोग नहीं चाहते कि हमारे लैपटॉप में थोड़ी धीमी आवाज़ आए। तो हम लोग को क्या करना चाहिए, हम लोग को थोड़ा ये जो स्पीकर है इसको बीच से थोड़ा ज़्यादा ले आना चाहिए, यानी कि जब इस पर हाई लोड पड़ेगा, जब इस पर स्पीकर पे ज़्यादा तेज़ प्रेशर पड़ेगा आवाज़ का, तो ये स्पीकर इसका अंदर का हिलेगा नहीं और ये भरभराएगा नहीं। तो इसके बाद जो इसकी साउंड क्वालिटी होगी वो बढ़ जाएगी और आपकी आवाज़ भी ठीक देने लगेगा और भरभराएगा भी नहीं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में